तो हेलो दोस्तों, मेरे नाम है और मेरे चैनल है फिन ड्राइंग चैनल। तो आज की इसमें हम लोग फिर से खेलने वाले हैं। तो आज हम लोग फिर से कंटिन्यू करने वाले हैं शेडो फाइट की सीरीज। तो गाइस इस वीडियो में हम लोग तो किसको बोर्ड कवर आने वाले हैं। और गाइस एक इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट, मैं कोरोना पॉजिटिव हूँ। पिछले 2 हफ्ते से कोरोना पॉजिटिव हूँ और वीडियोस डाले जा रहा हूँ, लेकिन इस वीडियो में चलिए स्टार्ट करते हैं। सही में क्या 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 प्रोफाइल फोटो लगा के रखे हैं तो चलो अभी ये हो गया है। मर मर एंटी मरो मरो एंटी नहीं। आप भले आपके भाई हैं लेकिन मार हाँ 15,000 हो गए मेरे और मैं 15 लेवल में आ गया। आगे फिर अरे यार लगातार ऐड आते हैं यहाँ पे। तो मुझे 2 सीन मिल गई थी। क्या दिखा रहे हैं? ओके ओके समझ आ गया। अरे वाह 5 का वेपन आया। हाँ 5 आएंगी। ये सबसे पहला क्या करेंगे, ये सब महंगे महंगे। अच्छा 15 का तो है ही नहीं है। इसे एन्चांट कर सकते हैं लेकिन करूँगा नहीं अभी मैं। चुपचाप खरीद ले। चल तो गैस में इसे फुल करके एनर्जी फुल। तो गैस ये मैं हूँ 1 घंटे बाद वाला। तो अभी तक फुल नहीं हुआ है, 2 मिनट तो बचा है अभी। तो वेट तो नहीं करूँगा मैं। हालत ख़राब है मेरी। चलो वही दूसरे बॉडीगार्ड को भी हरा सकते हैं यार मैं इसके। तो सही है एकदम ये। हाँ ये क्यों नहीं कर सकता मैं? 2 बॉडीगार्ड को क्यों नहीं हरा सकता मैं? आवाज़ थोड़ी कम आ रही होगी। गाइस और मैं भी सोच रहा था लाइव स्ट्रीम तो नहीं करता, कुछ अलग ही टाइप की वीडियो बनाता हूँ मैं। अच्छे से ही करता बाहर। Ouch.
1000 मिले यार। ये बहुत हो रहा है। चलो अब हॉट ग्राउंड लड़ते। बहुत पैसे मिल रहे हैं यार। नहीं यार, नमस्ते मैडम। यार एक बार मारी है बस और मैं हार गया। इतनी सेल तो चाहिए उसकी बस। भाई इतनी टेंशन। बैंडी बन गया मैं पूरा। तो ये हो गया अभी 6000 यार बस। फिर हटाएगा क्या नहीं। अब चलो वेपन खरीदते हम अपने। चलो कैश बैक ले ही लेते हैं। मैं पॉज कर देता वीडियो। तो गाइस मेरे को मिल गया कैश बैक। चलो अब मैं हरमिट से अभी इम्पॉसिबल इंसेन हार्ड हरमिट से वेपन। यस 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 यस। नहीं रे, इस वीडियो में नहीं रे। एक ही कंटेंट रख सकता हूँ मैं, हटा ही देता हूँ। मैं हटा देता हूँ। नहीं, हरमिट से नहीं लड़ूंगा इस वीडियो में। धड़ाधड़ खरीदूंगा बस। और बस पैसे हुए मेरे पास। अरे अपग्रेड है ना, मैं इसको फुल अपग्रेड कर देता हूँ अभी। तो गाइस बस मेरे पास 100 अरे यार 192 रुपीज़ बस कम है। 92, हाँ 92 नहीं 92 रुपीज़ कम है बस 100 का से। तो गाइस आज की वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता। तब तक मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर एवरीवन एंड बाय बाय।